तो वेलकम बैक टू हंग्री टीम 90। आज की वीडियो में मैं दिखा रहा हूँ एक बेहतरीन से चिकन मोमो का काउंटर और कितना जूसी चिकन है अभी आपको दिखाता हूँ। जी हाँ, डीडीपुरम के सिंह ग्रिल के जस्ट बाहर उन्होंने वाव चिकन नाम का ये काउंटर अपना ही अलग से सेपरेटली खड़ा किया है और 3 साल के बाद फिर से ये नॉनवेज मोमोज प्रोवाइड करा रहे हैं। देखो स्टफिंग कितनी अच्छी वाली है ना, जूसी चिकन है अंदर से। आप एक बार डीडीपुरम में शाम के 5 बजे के बाद जाइए और यहाँ पे वाव चिकन वाला ये काउंटर पे अपनी तीनों वैरायटी में से जो पसंद है वो ट्राई करिए। लाल चटनी के साथ इन्होंने ये पीनट वाली चटनी दी है जो खासकर पंजाब की तरफ ज्यादा इस्तेमाल की जाती है। बहुत ज्यादा वैरायटी ना रखे, इन्होंने टेस्ट पे ध्यान दिया है, स्टफिंग पे ध्यान दिया है। यार एक बार तो आपका जाना बनता है, तो वीडियो देख के जाना, खाना और कमेंट में लिख के बताना आपको कौन सा वाला सबसे ज्यादा पसंद आया। चलो मिलते हैं अगले व्लॉग में। ओके बाय।